पीएसएल स्टार्ट हुआ है तो तुम लोग किस टीम को सपोर्ट कर रहे हो कमेंट्स में बताना। मैंने ना कुरकुरे से एक बहुत ही मजे की स्नैक बनाई है जो तुम पीएसएल देखते देखते एंजॉय कर सकते हो। मैंने डाला इसमें पोटैटो, चीज और कॉर्न और बना दिए इसके छोटे छोटे लड्डू। और फिर मैंने उनको डिप किया है मैदे के मिक्सचर में। उसके बाद मैंने इनको कोट कर दिया कुरकुरे से। और ये देखो यार, डीप फ्राई करते हुए इनका कलर कितना प्यारा है। अब गेस करो इसका चीज पुल आएगा कि नहीं आया। ये देखो इतना अच्छा और अमेजिंग चीज बुलाया यार, ये खाने में बहुत टेस्टी थे। अगर रेसिपी अच्छी लगी है तो कमेंट्स में येलो हार्ट बनाना। प्लीज सब्सक्राइब। ओके बाय।